तो दोस्तों आज हम एक वीडियो बना रहे हैं जो स्पीकर से संबंध वीडियो है। और इसमें हम क्या करेंगे कि स्पीकर के जगह पे हम लोग कुछ और यूज़ करेंगे और उसमें देखेंगे कि जो साउंड होता है वो आता है या नहीं आता है। तो जैसे कि हम एक मोटर का यूज़ करेंगे और स्पीकर के जगह पे इस मोटर को लगाएंगे, क्योंकि स्पीकर में भी कॉइल और मैग्नेट होता है और इसमें भी कॉइल और मैग्नेट है। तो क्या ये स्पीकर के जगह पे ये वर्क करेगा। और दूसरा हम एक खुद से हम कॉइल बनाएंगे और ये एक तरह का मैग्नेट है, तो आप इसे देख सकते हैं। तो कॉइल और मैग्नेट का यूज़ हम करेंगे। देखिए ये एक प्रकार का मैग्नेट है, तो इस मैग्नेट का और एक कॉइल का, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसको हमने बनाया है। ये जो वायर होता है जंपर वायर, इसे राउंड राउंड घुमा करके इसको हमने कॉइल बनाया हुआ है। तो चलिए इसको हम यूज़ करके देखते हैं कि क्या ये वर्क करेगा या नहीं करेगा। तो ये हमारा वो ब्लूटूथ स्पीकर है। तो इसमें हमने स्पीकर के जगह पे ये दो वायर को निकाल करके रखा हुआ है। चलिए एक बार हम इसको आपको बजा करके सुना देते हैं ताकि अब क्लियर हो जाए। देखिए ये जो वायर है ये स्पीकर का वायर है और ये स्पीकर है, इसमें जो स्पीकर लगा हुआ है उसका। तो इसको हम इस जगह पे पहले हम इसको चालू करके कनेक्ट कर लेते हैं। इस देखिए ये बज रहा है। इसको हम ज़्यादा प्ले नहीं करेंगे वरना कॉपीराइट हो सकता है। तो अब हम इसको क्या करते हैं, ये जो जगह है, ये जो वायर है, इसको स्पीकर में ना जोड़ करके इसको हम मोटर में और जो कॉइल और ये जो हम बताएं इसमें हम जोड़ते हैं। देखते हैं क्या ये वर्क करता है या नहीं करता है। तो सबसे पहले हम इसको एक बार मोटर में जोड़ते हैं। तो इसको बार बार पकड़ के रखने में दिक्कत होगा। चलिए इसको हम यहाँ पर सोल्डिंग ही कर देते हैं ताकि इसे हम बार बार ये सोल्डिंग हो चुका है। और अब हम इसको एक बार प्ले करते हैं। ये प्ले हो चुका है पर इसका आवाज़ जो है काफ़ी कम क्वालिटी का है, तो ये सुनाई नहीं देता है, सुनाई नहीं दे रहा है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, आवाज़ का क्वालिटी को बढ़ाने के लिए जो सुनाई दे, तो इसमें हम इसको हम लोग पर्दा बोलते हैं, स्पीकर का जो होता है जो आवाज़ को फैलाता है। तो इस जगह में हम इसका यूज़ करेंगे और इसके लिए एक हम ये पाइप लेंगे और इस जगह पे इसको हम मोटर पे सेट कर देंगे इस तरह से। अब ये गाना का सिग्नल इसमें जाएगा और ये जिस तरह से बजेगा उस तरह से ये मूव करेगा और वो हमको इसमें सुनाई देगा। इसमें हम इसको इस तरह से डाल देते हैं और अब हम इसको प्ले करते हैं। देखिए ये बज रहा है। तो दोस्तों ये काफ़ी कम क्वालिटी में बज रहा है और आवाज़ भी कुछ खास क्लियर नहीं आ रहा है। तो चलिए हम नेक्स्ट और उसमें देखते हैं ये किस तरह से काम करता है। तो वो भी बहुत सिंपल है। इसको हम इस तरह से निकाल देते हैं और इस जगह पे हम जो हमारा ये कॉइल है, ये जो हमने बनाया हुआ है, इस कॉइल को हम इस जगह पे चिपका देते हैं इस तरह से। ये चिपका दिए और ये दोनों वायर को हम इस दोनों वायर में जोड़ देते हैं। तो इसको हम इस जगह पे सोल्डिंग कर देते हैं। ये हमने प्ले कर दिया। देखिए ये बज रहा है पर ये आवाज़ अभी नहीं आ रहा है। ये जो मैग्नेट है हम इसको सामने लेके जाएंगे, देखिए इसका आवाज़ इंक्रीज होगा। देखिए आप सुन सकते हैं आवाज़ क्लियर।
देखिए ये आवाज़ कम हो चुका है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।